हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज शिखर श्रीवास्तव फ्रॉम फतेहपुर। आज की इस वीडियो का टॉपिक ये है, मैं आपको काकाटेल का पेड़ दिखाना हूँ। काकाटेल का पेड़ मैंने नया लाया है, देख सकते हैं। खड़ी चलो वहाँ देख सकते हैं आप। उधर बैठा है इस साइड, जिसके साथ तजवीज़ है वो मतलब वो नया है, मेल है। वो नीचे बैठा है, फीमेल है। देख सकते हैं, फीमेल है। लाने थोड़ी आई इसमें लग गया धीरे से, देख सकते हैं। और अभी बंद की, ज़्यादा नहीं खुले। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को एंड शेयर कीजिए वीडियो को।